الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا انسان کی فطرت خصلت یا یوں سمجھے انسان کی خلقت میں پیدائش میں بنیاد میں جلد بازی بہت زیادہ ہے سوچ اور سمجھ اطمینان اور سکون کی طرف بڑا کم جاتا ہے کوئی بھی چیز ہو تو جلد بازی سے کام لیتا ہے جلد بازی میں کچھ کا کچھ کر بیٹھتا ہے اس مفہوم سے متعلق یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب صامت کہتے ہیں اس کو یعنی ساکت یعنی اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا اس کے اندر پڑھ لینا جان لینا سمجھ لینا خود سے زبان کے ذریعے سے ادا نہیں کرتی اس کتاب کے اندر کیا ہے کیسا ہے کس طریقے سے ہے اس کی وضاحت اللہ تعالیٰ نے نبی کا انتخاب فرما کر ان پر نازل فرما کر اس کی تربیت آپ کو دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اس کی وضاحت کرتے چلتے ہیں اس لیے پیغمبر جو ہے اللہ تعالیٰ کی کتاب ہی ہے لیکن یہ ناطق ہے زبان سے کہنے والی کتاب ہے رسول کا مطلب عمل کر کے دکھلا کر وضاحت کرنے والی کتاب ہے تو انسان کو انسانیت کا درس سیکھنا انسانیت کے طریقے نمونے پر رہنا جب یہ چیز ہے یہ کب کرے گا سوچے گا سمجھے گا جب یہ سوچ سمجھ کر کرے گا تو زندگی میں غلطیاں کم سے کم ہوں گی بلکہ بچ جائے گا محفوظ ہوگا تو دین کیا ہے یہ بھی سمجھ میں آئے گا اللہ کی ذات کیا ہے یہ بھی سمجھ میں آئے گا کہ انسان اللہ کا بندہ ہے کیسا اللہ کے مخلوق ہے کیسا اللہ رازق ہے یا مرزوق ہے کیسا پھر ہر انسان کو دوسرے انسان کے درمیان میں رابطہ اور تعلق ہے کیسا ترجمہ ہے انسان کم و بیش ہر انسان انسان جلد بازی سے کام لیتے ہوئے کبھی شر کی ہلاکت کی بربادی کی تباہی کی نفرت کی دعائیں بھی ایسے کر دیتا ہے جیسے کسی چیز کی ضرورت ہے تو خیر کے لیے بیماری سے نجات پانے کے لیے تنگی سے راحت پانے کے لیے صاحب اولاد ہونے کے لیے کاروبار میں اچھا نفع لگنے کے لیے یہ سب فائدے کی چیزیں خیر کی چیزیں ہیں دعا تو کرنا ہے دعا عبادت ہے دعا اللہ سے کرنا ہے دعا کرنے کا مطلب اللہ کو ماننا ہے کہ ہر چیز کرنے کی طاقت قدرت رکھنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی جبکہ اللہ تعالیٰ ہر چیز جانتے ہیں بندے کی آپ کو کیا ضرورت ہے کیا نہیں ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے سسٹم ایسا بنایا پہل بندہ کرنا فَذْكُرُونِ أَذْكُرْكُمْ تم اللہ کو یاد کرو گے تو اللہ تمہیں یاد کرے گا تم اللہ سے مانگو گے تو اللہ تعالیٰ تم کو دے گا لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ تم شکر گزاری کرتے ہوئے اللہ کی نعمتوں کا اعتراف کرو گے اس کی اتباع کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری ہر چیز کے اندر اضافہ کرے گا خیر و برکت عطا فرمائے گا قدرت نے یہ سسٹم بنا کر رکھا ہے تو یہاں ایک خرابی کو ذکر کر رہے ہیں جیسا دعا کی تو قبول ہوتی ہے قبولیت کا جب وقت ہوتا ہے شب و روز میں چند ایسے گھڑیاں ہیں ٹائمنگ ہے یہی ٹائم میں فکس نہیں کرتے اور ایک ٹائمنگ فکس ہے
सारी दुनिया के जराए असबाब को छोड़कर पूरी तरह इखलास के साथ, दुख के साथ, दर्द के साथ, अल्लाह की किब्दियाई को, बड़ाई को सब कुछ मानकर ये कैफियत जब दिल में पैदा हो जाती है, जब जिस वक्त ये कैफियत पैदा हो गई, वो दुआ के कबूल होने का वक्त है। तो इस एतबार से आपकी जिंदगी का हर लम्हा कौन करेगा, जो हर लम्हा अल्लाह की किब्रियाई का, अल्लाह की बड़ाई का जिसको एतराफ रहेगा। इसी तरह माँ बाप की दुआ औलाद के हक में कबूल होती है, क्या वो दिल की गहराई से इखलास के साथ होती है, इसमें शक को शुबा नहीं है। लेकिन इसका उल्टा, अगर औलाद माँ बाप को वो दुआ दिए कबूल नहीं होती, उसको इख्तियार नहीं है। माँ को अपने बाप का बुरा चाहे ये कबूल नहीं होता। तो जिस तरह दुआ खैर की कबूल हो रही है, रात के आखिर अवकात उसके बताए गए, फलां फलां जुमा के 24 आवर्स में से एक मखसूस वक्त है, उसका तायुन करके नहीं दिया गया, जुमे का दिन खत्म होने के वक्त असर के बाद से मगरिब के दरमियान में ये वक्त हो सकता है, जुमे के नमाज के शुरू होने से लेकर आखिर तक के दरमियान में हो सकता है जिसमें खुतबा शामिल है, वो कौन से टाइमिंग है तायुन नहीं कर सकते। जब ये चीज है तो आप भी कभी बद्दुआ करते हैं, गुस्से में आकर, नफरत में आकर किसी को बद्दुआ कर देते, तो हलाक हो जाओ, तो बर्बाद हो जाओ, तो ऐसा हो जाए, तो ऐसा हो जाए, तो ऐसा हो जाए, ये जल्दबाजी से क्यों काम लेते। क्यों, जिस वक्त कह रहे हो वो वक्त दुआ की कबूलियत का है तो हो जाता खुद। आमतौर पर घरों के अंदर, किसी मामलात के अंदर गैज व गजब में आकर ऐसे फैसले कर बैठता है, खसमें खा लेता है, ये खसम गलत खाया है। अब ये खाई हुई खसम को तोड़ना अफजल है, आला है, तोड़कर कफारा देना। ये अफजल है। एक मकसद के लिए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी खसम खाई थी। अल्लाह ने फरमाया, सूरह तहरीम की इब्तदायात वही है, या अय्युह नबी लिमा तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लक, क्या इन बीवियों के खातिर अल्लाह ने जो हलाल और पाक और तैयब करार दिया है कसम खाकर आज के बाद से मैं इससे रुक जाता हूँ, ना है ताहिल्ला ताइमाने को खाई हुई कसम को फिर हलाल करने का, खोलने का तरीका भी तो आपको बता दिया गया ना, आप कसम तोड़िए, कफारा दे दीजिए, ये लिहाज परवाह करना छोड़ दीजिए। उम्मत को सिखाने के लिए, उम्मत को बताने समझाने के लिए कसम खाने वक्त पूरा करना इबादत है, वाजिब है, तोड़ना नहीं। जो ऐसी चीज है तो तुम्हारा पे कफारा भी नहीं, दंड भी नहीं, जुर्माना भी नहीं, सजा भी नहीं, गुनाह भी नहीं, सही और ढंग के कसम खाना पूरा करना है। नजर मानना बोलो, कसम खाना बोलो, एक ही बात है। नजर मानना बोलो, मन्नत मांगना बोलो, कसम खाना बोलो, कसम का लफ्ज भी नहीं आया, मैं जरूर ये करूंगा कहना, ये भी कसम है, ये समझना है। अगर ऐसा कहना है, कमोबेश हर इंसान को मौका आता है, अल्लाह ने सबक सिखाने के लिए सबसे पहले पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शुरू किया, सूरह काफ में वही चीज है, वला तकूलन लिशैइन इन्नी फाइलुन ज़ालिका गदा, ला तकूल के जगह ला तकूलन, हरगिज हरगिज आइंदा से ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप ऐसा ये नहीं कहना कि मैं जरूर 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 कल ये करूंगा, ये तुमसे कहूंगा, ऐसा हरगिज नहीं कहना।
इसलिए कि आपकी नबूवत में जो कुछ है, जो फरमाना है, करना है, कराना है, वो हमारी तरफ से है। अगर कभी ऐसे नौबत आ जाए, इल्ला इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह कहकर कह सकते हैं आप, वास्ता अल्लाह का दे लो। ये जीने का बड़ा आसान तरीका है। आप कसम के लफ्ज से भी बोल दीजिए, इंशाअल्लाह कह दो आखिर में, जब पूरा करना है कीजिए, नहीं पूरा किया तो कोई गुनाह नहीं है, दंड नहीं है, कफारा नहीं है, कुछ भी नहीं। खाली एहतियात बरतना है। तो बद्दुआएं भी जब करता है तो कबूलियत तो हो जाता है। उस बारे में मजीद वजाहत है, हदीस में भी है, आज उजलत मेरा शैतान, जल्दबाजी शैतानियत है, शैतान की तरफ से शैतानी अमल है, शैतानी फिक्र है। हदीस से हटकर भी सारे अरबों में उम्मुन नदामात कहते हैं उजलत को, जल्दबाजी का जो अंजाम होता, बाद में शर्मिंदगी का एहसास होता, नजरें बचाना पड़ता, सर झुका के चलना पड़ता, चाहे जरी देर के लिए हो या दो चार दिन के लिए हो, ये सर जो ऊंचा ऊपर रखा है उसको झुकाने की शर्मिंदगी की नौबत क्यों ला लिया तुमने, ये नौबत क्यों ला लिया तुमने। अल्लाह वालों ने भी इसी तरीके से समझाया, अहादीस के अलावा भी, देखो चाहे रोटी का टुकड़ा डालो, हड्डी डालो, कुछ भी डालो, कुत्ते के सामने फेंक दो, जाते मुंह में नहीं लेता हूँ, पहले सूंघता, नाक से सूंघ कर फिर पता चला कर खाने के लायक है नहीं है फिर खाता है, इतना टाइम लिया होने। तो इंसान भी हर मामले में अगर सूंघना, इंसान का सूंघना असल से तो ताइश में कह रहा, कहने दो कहने दो कहने दो, खुद ठंडा होगा। इसी दरमियान में आपको सोचने का टाइम मिल गया, वरना अधूरी बात है, वो चीखने लगा तो आप उसके साथ चीखने लग गए, दो शैतान आपस में मिल गए। इसी को कहने वाले ने सादे सीधे अल्फाज में यूं कहा, इंसान से इंसान मिले तो कर ले दो दो बात, कितना भी बड़ा झगड़ा हो बातचीत से तय करो, ये इंसानियत है। इंसान से इंसान मिले तो कर ले दो दो बात। अब इंसानियत खोना है तो गधे से गधा मिले तो मार ले दो दो लात, तू मैं। पेशिन हुए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी क़यामत की अलामतों में से, लड़ाई झगड़ों में आपस में एक दूसरे को कत्ल गारत करने लगेंगे, जल्दबाजी से काम लेते चलोगे। तो लिहाजा जहन में रखें कि बददुआ के करने के वक्त भी अगर कबूलियत का वक्त है, कभी बददुआ खुद के ऊपर कर लेता है, गुस्से में आकर मैं ऐसा हो जाऊं, बाद में सोचने लगता है, कभी अपने बच्चों के बारे में कर देता है, कभी अपने माँ बाप के बारे में कर देता है, कभी अजीज व अकारिब के बारे में कह देता है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, अजीब है इंसान भी, देखो कितना जल्दबाज है कि इंसान शर की, बुराई की, हलाकत की, बर्बादी की दुआएं भी करने लगता है, बिल्कुल ऐसे जैसे खैर के लिए दुआ करता है, मुसीबत से निकलने के लिए, जिंदगी में राहत के लिए, रोटी रोजगार में इजाफे के लिए, कारोबार में खैर बरकत के लिए, प्यार मोहब्बत को हासिल करने बांटने के लिए। इसी तरीके से बिल्कुल वह कैफियत लाकर गैज़ व ग़ज़ब के अंदर, बददुआओं के अंदर भी बुराई की दुआ करने लगता है। जैसा करता है वह कान अल इंसान अजूला, उजलत से जल्दबाज, इंतहाई जल्दबाज, बड़ी जल्दबाजी से काम लेता है। ये इंसान के अजूल होने की, उजलत बाज होने की और कई तरीकों से कलाम पाक में वजात आएगी अगले पारों के। एक जानवर के अंदर भी सोच समझ के आगे बढ़ते हैं तो इंसान तो सारे हैवानों में सबसे ऊंचा दर्जा, करामत का, मर्तबे का, दर्जे का, शराफत का, जो हैवान से
इम्तियाज अलग करने वाली चीज़ जो इंसानियत है उसको इस्तेमाल करो। जब ये करोगे तो हक वाली चीज़ों के अंदर भी बस इन्हें कह दिया मुखालिफत कर तो क्यों, क्या कह रहा सुनते क्यों नहीं। मोमिन को ताकीद है क्या बात कही जा रही उस पर गौर करो, कौन कह रहा है उससे लेना देना क्या है, उससे लेना देना क्या है। ये भला सबसे ज्यादा आजकल मुस्लिम माशरे में भी ये बात अच्छी होगी, मगर उन्हें कह रहा मैं नहीं सुनता, ये बात ये कर रहे उन्हें सुना मैं नहीं सुनता। तो जब पूछो उससे पूछो तेरा अल्लाह कौन, वही है जो इसका है, उससे पूछो उसका अल्लाह जो वही है। फिर अकल से अच्छे बुरे में तमीज करने के बजाय अकल को खराब करने वाला पहलू कैसे आ गया। ये चीज जिक्र कर कर फिर अल्लाह ताला इंसान के लिए सारी कायनात का निजाम कैसे बनाए, यही अकल से सोच समझ कर चलो तो चलने वाली जिंदगी में ढंग पैदा करो। इताअत है, इबादत है, अल्लाह को मानना है, इसमें खराब करोगे तो बीसों इबादतें जो किए बेढंगी फैलुल मुसल्लिन जैसे ऐलानात हैं सारी चीज़ें ज़ाय बेकार हो जाएंगी, अकारण जाएंगी।